जंगल में एक छोटा खरगोश टिल्ली रहता था। एक दिन तेज तूफान आया, पेड़ गिरने लगे। टिल्ली डर गया और मदद के लिए कछुए कालू के पास पहुंचा। कालू ने कहा, डर मत, समझदारी से काम लो। दोनों ने मिलकर गड्ढे में मिट्टी भरनी शुरू की ताकि पानी बह न जाए। जल्द ही चिड़िया, बंदर और भालू भी मदद के लिए आ गए। सबने मिलकर काम किया और तूफान से जंगल बच गया। टिल्ली मुस्कुराया, जब सब साथ हों तो मुश्किल आसान हो जाती है।